Assalamu alaikum, dear students. I am Rizwan Akbar, English teacher, Hark Secondary School, Melsi. How are you? I hope all of you will be quite fine by the grace of Allah Almighty. In the previous lecture, I taught you the first translation of the first two paragraphs of the unit 2, which is patriotism. And today I am going to teach you the remaining translation of the remaining paragraphs of this lesson. So look at your books so that you might be able to understand me while I am teaching you. So let's start with the translation of third paragraph. Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah was a nation builder. Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah maamare qaum the, yani qaum ke maamar the, unhone qaum ko banaya, and a great patriot aur ek azim muhibb-e-watan the. Main repeat karta hu is sentence ko. Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah was a nation builder and a great patriot. Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah ek maamare qaum the aur ek azim muhibb-e-watan the. He wanted to protect, wo tahaffuz karna chahte the, protect tahaffuz karna the values, iqdar ki, culture, sakafat and traditions or riwayat ki of the Muslims of the subcontinent, Barisagir ke musalmanon ki. Main repeat karta hu iski translation. He wanted to protect, wo tahafuz karna chahte the, the values, iqdar ki, culture, sakafat, the traditions, riwayat of the Muslims of the subcontinent, Barisagir ke musalmanon ki. Ba muhavra tarjuma is tarah hoga. He wanted to protect the values, culture and traditions of the Muslims of the subcontinent, वो बरसगीर के मुसलमानों की इकदार, सकाफत और रिवायात का तहफुज करना चाहते थे. He gave the Muslims, उन्होंने मुसलमानों को दिया a sense of identity, शनाख्त का एक एहसास, a sense एहसास of identity, शनाख्त का एहसास, by securing, हासिल करके separate homeland, एक अलहदा वतन हासिल करके for them, उनके लिए. इसका बा मुहावरा तर्जुमा कुछ इस तरह से होगा. He gave the Muslims a sense of identity by securing a separate homeland for them. उन्होंने मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन हासिल करके उन्हें शनाख्त का एहसास दिया. He said, उन्होंने कहा, we must develop, हमें पैदा करना चाहिए, हमें जरूर पैदा करना चाहिए, a sense of patriotism, हुब्बुल वतनी का एहसास, which galvanizes, जो हमें मुतहरिक करे, galvanize मुतहरिक करना, तहरीक दे. Us, हमें all into one united, एक मुत्तहिद and strong nation, और एक मजबूत कौम की शक्ल में. इसकी ट्रांसलेशन मैं रिपीट करता हूँ. We must develop a sense of patriotism, हमें हुब्बुल वतनी का एहसास जरूर पैदा करना चाहिए, which galvanizes, जो हमें मुतहरिक करे. Us all into one united and strong nation, जो हमें एक मुत्तहिद और ताकतवर कौम की शक्ल में मुतहरिक करता रहे. ये इसका बा मुहावरा तर्जुमा होगा. अब इसी पैराग्राफ को मैं रिपीट करता हूं. अब मैं जस्ट बा मुहावरा तर्जमा करूंगा, क्योंकि पेपर में आपने बा मुहावरा तर्जमा लिखना होता है. तो शुरू करते हैं इसको, स्टार्ट से इस पैराग्राफ को. कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वाज़ अ नेशन बिल्डर. कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना एक मामारे कौम थे, एंड अ ग्रेट पेट्रियट, और एक अजीम मुहिब्बे वतन थे. ही वॉन्टेड टू प्रोटेक्ट द वैल्यूज, कल्चर एंड ट्रेडिशंस ऑफ द मुस्लिम्स ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, वो बरसगीर के मुसलमानों की इकदार, सकाफत और रिवायात का तहफुज करना चाहते थे. He gave the Muslims a sense of identity by securing a separate homeland for them. आपने मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन हासिल करके उन्हें शनाख्त का एहसास दिया. He said, उन्होंने कहा, we must develop a sense of patriotism, हमें हुब्बुल वतनी का जज्बा जरूर पैदा करना चाहिए, which galvanizes us all into one united and strong nation, जो हमें एक मुत्तहिद और ताकतवर कौम की शक्ल में मुतहरिक करता रहे. Dear students, अब इसी पैराग्राफ के कुछ मुश्किल, डिफिकल्ट वर्ड्स हैं जिनके मीनिंग को मैं एक्सप्लेन करना चाहूंगा. तो फर्स्ट वर्ड है पैराग्राफ नंबर 3 का, नेशन बिल्डर, मामारे कौम, यानी कौम के मामार, जिन्होंने कौम को बनाया, प्रोटेक्ट तहफ्फुज़ करना, प्रोटेक्ट तहफ्फुज़ करना, वैल्यूज इकदार, वैल्यूज इकदार, कल्चर सकाफत, कल्चर सकाफत, ट्रेडिशंस रिवायात, ट्रेडिशंस रिवायात, सेंस एहसास, सेंस एहसास, आइडेंटिटी शनाख्त, आइडेंटिटी शनाख्त,
सिक्योर हासिल करना, यहां इसका कॉन्टेक्स्टुअल मीनिंग यही है हासिल करना। सेपरेट अलहदा, गैल्वनाइज मुतहरिक करना या तहरीक देना, गैल्वनाइज मुतहरिक करना या तहरीक देना। डियर स्टूडेंट्स, इस थर्ड पैराग्राफ के साथ एक क्वेश्चन दिया गया है, तो आइए अब उस क्वेश्चन को देखते हैं और उसका आंसर देखते हैं। तो इसके साथ जो क्वेश्चन लिखा हुआ है, हु लेड द मुस्लिम्स ऑफ द सब कॉन्टिनेंट इन देयर स्ट्रगल फॉर अ सेपरेट होमलैंड, यानी मुसलमानों के अलहदा वतन के हासिल करने की जिद्दोजहद में, बरसगीर के मुसलमानों के अलहदा वतन हासिल करने की जिद्दोजहद में किसने रहनुमाई की। तो इसका जवाब है बड़ा सिंपल सा, तो आपने जस्ट कायद आजम मोहम्मद अली जना नहीं लिख देना, क्योंकि इसका पूरा प्रॉपर जो है एक सेंटेंस लिखा जाता है, तो ये जवाब बनेगा कायद आजम मोहम्मद अली जना लेड द मुस्लिम्स ऑफ द सब कॉन्टिनेंट इन देयर स्ट्रगल फॉर अ सेपरेट होमलैंड, यानी बरसगीर के मुसलमानों के अलहदा वतन की जिद्दोजहद में कायद आजम मोहम्मद अली जना ने रहनुमाई की। डियर स्टूडेंट्स, अब थर्ड पैराग्राफ के बाद हम फोर्थ पैराग्राफ स्टार्ट करते हैं। पहले इसकी ट्रांसलेशन, फिर मैं मुश्किल वर्ड्स के मीनिंग आपको बताऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा। तो स्टार्ट करते हैं फोर्थ पैराग्राफ। द स्पिरिट ऑफ पेट्रियटिज्म, हुब्बुल वतनी का जज्बा, मेक्स अस स्टे अलर्ट, हमें चौकस रखता है, होशियार रखता है, अलर्ट चौकस होशियार, इन द वेक ऑफ की सूरत में, फॉरेन इन्वेजन गैर मुल्की हमले की सूरत में। इसको रिपीट करते हैं, द स्पिरिट ऑफ पेट्रियटिज्म मेक्स अस स्टे अलर्ट इन द वेक ऑफ फॉरेन इन्वेजन, हुब्बुल वतनी का जज्बा गैर मुल्की हमले की सूरत में हमें चौकस रखता है, हुब्बुल वतनी का जज्बा गैर मुल्की हमले की सूरत में हमें चौकस रखता है। इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की तारीख में, देयर आर मैनी इंस्टेंसेस, बहुत सी मिसालें हैं, एग्जाम्पल्स और इंस्टेंसेस का एक ही मतलब है, दोनों सिनोनिम है, इंस्टेंसेस थोड़ा सा ज्यादा फॉर्मल वर्ड है। फिर देखें, इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की तारीख में, देयर आर मैनी इंस्टेंसेस, बहुत सी मिसालें हैं, व्हेन पीपल लेड डाउन देयर लाइव्स, जब लोगों ने अपनी जानें कुर्बान की, लेड डाउन कुर्बान की देयर लाइव्स, अपनी जिंदगियां अपनी जानें, फॉर द डिफेंस ऑफ द कंट्री, मुल्क के दिफा के लिए। मैं सेंटेंस को रिपीट करता हूं, इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, देयर आर मैनी इंस्टेंसेस व्हेन पीपल लेड डाउन देयर लाइव्स फॉर द डिफेंस ऑफ द कंट्री, पाकिस्तान की तारीख में बहुत सी मिसालें हैं, जब लोगों ने मुल्क के तहफ्फुज़ के लिए या दिफा के लिए अपनी जानें कुर्बान की। इन द वार्स ऑफ 1965, 1971 एंड द कारगिल वार, 1965, 1971 और कारगिल की जंग में, कारगिल की जंग जो कि एक महदूद पैमाने की जंग थी और 1999 में पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान लड़ी गई थी, ये 65 और 71 की तरह मुकम्मल ऑल आउट वार नहीं थी, एक मुख्तसर झड़पों की शक्ल में थी। मैनी ब्रेव सोल्जर्स, बहुत से बहादुर सिपाहियों ने गेव देयर लाइव्स, अपनी जिंदगियां दी, इन एन अटेम्प्ट, कोशिश में, टू प्रोटेक्ट द होमलैंड, वतन के तहफ्फुज़ की कोशिश में। फिर इसको देखें, इन द वार्स ऑफ 1965, 1971 एंड द कारगिल वार, 1965, 1971 और कारगिल की जंग में, मैनी ब्रेव सोल्जर्स गेव देयर लाइव्स इन एन अटेम्प्ट टू प्रोटेक्ट द होमलैंड, बहुत से बहादुर सिपाहियों ने वतन के तहफ्फुज़ की कोशिश में अपनी जानें दी। अब आगे उन सब के जो जिन्हें निशाने हैदर दिया गया है उनके नाम आ रहे हैं, तो कैप्टन मोहम्मद सरवर, मेजर तुफैल मोहम्मद, मेजर अजीज भट्टी, पायलट ऑफिसर राशिद मिनास, मेजर मोहम्मद अकरम, मेजर शबीर शरीफ, ये मेजर शबीर शरीफ ये जो साबका आर्मी चीफ थे राहील शरीफ, उनके बड़े भाई हैं, सवार मोहम्मद हुसैन, लांस नाइक मोहम्मद महफूज, कैप्टन कर्नल शेर खान एंड हवालदार लालक जान। कैप्टन कर्नल शेर खान और हवालदार लालक जान, ये दोनों को कारगिल की जंग में निशाने हैदर मिला। ऑल एम्ब्रेस्ड मार्टिरडम, सबने शहादत कबूल की, वाइल फाइटिंग ब्रेवली, बहादुरी से लड़ते हुए, फॉर देयर मदरलैंड, अपने वतन के लिए, सबने अपने वतन के लिए बहादुरी से लड़ते हुए शहादत कबूल की। ये जो वर्ड है मार्टिरडम, अक्सर स्टूडेंट्स इसको मिस प्रोनाउंस करते हैं, गलत बोलते हैं, कहते हैं मार्टायरडम, जो कि गलत है, मार्टिरडम। इससे आगे देखते हैं, ऑल ऑफ देम वर अवार्डेड निशाने हैदर, इन सबको निशाने हैदर अता किया गया, द हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड, जो आलातरीन फौजी एजाज है, गिवन टू ग्रेट पेट्रियट्स, जो अजीम मुहिब्बे वतन लोगों को दिया जाता है, हु लेड डाउन देयर लाइव्स फॉर द कंट्री, जो अपने मुल्क के लिए अपनी जानें कुर्बान करते हैं।
लास्ट टाइम इसको रिपीट करता हूँ, ऑल ऑफ देम वर अवार्डेड निशाने हैदर, इन सबको निशाने हैदर अता किया गया। द हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड गिवन टू ग्रेट पेट्रियट्स, जो अजीम मुहिब्बे वतन लोगों को दिया जाता है, हु लेड डाउन देयर लाइव्स फॉर द कंट्री, जो अपने मुल्क के लिए अपनी जाने कुर्बान करते हैं। आइए स्टूडेंट्स, अब इस पैराग्राफ के कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स हैं उनको देखते हैं। सबसे पहला डिफिकल्ट वर्ड अलर्ट, होशियार या चौकस। इन द वेक ऑफ की सूरत में, इन द वेक ऑफ की सूरत, फॉरन गैर मुल्की, फॉरन गैर मुल्की। ये लास्ट लेक्चर में भी मैंने बताया था कि वो अल्फाज जिनमें ई आई जी एन इकट्ठा आता है उनमें जी साइलेंट होता है और ये फ्रेंच से इंग्लिश में आया है। इन्वेजन हमला, इंस्टेंसेस मिसालें, ले डाउन कुर्बान करना, डिफेंस दिफा, डिफेंस दिफा, एम्ब्रेस्ड कबूल की, मार्टरडम शहादत, इसको इकट्ठा मिला के एम्ब्रेस्ड मार्टरडम यानी शहादत कबूल की, ब्रेवली बहादुरी से, ब्रेवली बहादुरी से। डियर स्टूडेंट्स, ये फोर्थ पैराग्राफ के साथ एक क्वेश्चन लिखा गया है, आइए अब इस क्वेश्चन को देखते हैं। व्हाट इज द हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान का सबसे बड़ा फौजी एजाज क्या है। इसका जवाब है निशाने हैदर इज द हाईएस्ट मिलिट्री अवार्ड ऑफ पाकिस्तान, निशाने हैदर पाकिस्तान का सबसे बड़ा फौजी एजाज है। तो ये एडजेक्टिव की जो थर्ड डिग्री होती है उसके साथ हमेशा दा जरूर लगाते हैं, तो ये बात ज़हन में रहे। अब आज का लेक्चर कंप्लीट हुआ, मैं आपको नाउ आई एम गोइंग टू असाइन यू द होमवर्क। सो योर होमवर्क इज यू आर टू लर्न द मीनिंग ऑफ द डिफिकल्ट वर्ड्स एंड ऑल्सो द ट्रांसलेशन ऑफ दीज टू पैराग्राफ्स, एंड यू आर टू राइट डाउन ऑल दीज थिंग्स ऑन योर बुक्स, ऑन योर नोटबुक्स नीटली। सो दिस इज द एंड ऑफ द लेक्चर।